किसी ने बड़ी कमाल की बात लिखी है कि ज़िंदगी एक हसीन ख्वाब है जिसमें जीने की चाहत होनी चाहिए और गम खुद ही खुशी में बदल जाएंगे, सिर्फ मुस्कुराने की आदत होनी चाहिए। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से डेली करंट अफेयर्स की 3 अक्टूबर की सीरीज़ के अंदर। मैं हूं आपका दोस्त आदि गणेश। वीडियो को आपको लाइक कर देना, हमेशा की तरह सभी को शेयर कर देना। आप लोगों ने कल आरपीसी फर्स्ट ग्रेड हेतु फर्स्ट पेपर का कंप्लीट टेस्ट पेपर डाला था। अगर वो वीडियो नहीं देखा है तो वो भी आप जाकर देख लें। शुरुआत करते हैं प्रश्नों की। भारत ने किस देश के साथ मिलकर स्वच्छ ऊर्जा पहल शुरू करने की घोषणा की है? भारत ने किस देश के साथ मिलकर स्वच्छ ऊर्जा पहल शुरू करने की घोषणा की है? तो अमेरिका के साथ मिलकर ये घोषणा की है। दूसरा प्रश्न, हाल ही में भारतीय नौसेना की अब तक की सबसे बड़ी डाक का उद्घाटन कहाँ पर किया गया? मुंबई में किया गया ये, जो कि भारतीय नौसेना की अब तक की सबसे बड़ी डाक है। अगला प्रश्न, हाल ही में जारी 10 मीटर एयर राइफल रैंकिंग में राजस्थान की कौन सी महिला प्रथम स्थान पर रही है? अपूर्वी चंदेला जो है प्रथम स्थान पर रही है 10 मीटर एयर राइफल रैंकिंग में। अगला प्रश्न है, हाल ही में जारी स्वच्छ रेलवे स्टेशनों की सूची में राजस्थान का कौन सा रेलवे स्टेशन पूरे भारत के अंदर, पूरे देश में पहले स्थान पर रहा है? जयपुर पहले स्थान पर है और जोधपुर खिसक दूसरे स्थान पर आ गया है। अगला प्रश्न है, विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप के फाइनल में पहुंचने वाली पहली भारतीय भाला फेंक एथलीट कौन बन गई है? मीना कुमारी बन गई है पहली भाला फेंक एथलीट। छठा प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष में किसे भारत के लिए कार्यकारी निदेशक नियुक्त किया गया है? तो सुरजीत भल्ला को अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष में भारत के लिए कार्यकारी निदेशक नियुक्त किया गया है। अगला प्रश्न है, किस भारतीय युवा शटलर ने मालदीव इंटरनेशनल चैलेंज बैडमिंटन का खिताब जीता है? तो कौशल धर्मवीर ने जीता है ये, जो कि भारत के युवा शटलर है, मालदीव इंटरनेशनल चैलेंज बैडमिंटन का खिताब। आठवां देखिए, हाल ही में किस राज्य में, कौन से राज्य में प्लांट ऑफ प्लास्टिक इस अभियान की शुरुआत की गई है? तो असम राज्य के अंदर प्लांट ऑफ प्लास्टिक अभियान की शुरुआत की गई है। 9 नंबर देखिए, हाल ही में देश का पूर्णतया विद्युतीकृत राज्य कौन सा बना है? तेलंगाना बना है पूर्णतया विद्युतीकृत राज्य। तो शुक्रिया दोस्तों, ये थे कुछ विशेष प्रश्न। अच्छे लगे हो तो लाइक करें, शेयर करें। पहली बार ये वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे के निशान को दबा लें ताकि आने वाले वीडियोज़ की सूचना भी आपको मिलती रहे।